दोस्तों, कैसे हैं? ठीक है, उम्मीद करता हूं कि आप लोग ठीक होंगे। तो आइए दोस्तों, आज का व्लॉग शुरू करते हैं। जो दोस्तों माशाल्लाह चेक करें, हमारे बर्ड्स जो हैं माशाल्लाह फ्रेश मूड में। और वो देखें माशाल्लाह हमारी जो गोल्डन फीमेल है वो लगता है फिर दोबारा ब्रीड के लिए तैयार हो गई है। लेकिन जो ब्लैक मेल है ये इसे क्रॉस नहीं होने दे रहा। चेक करें, ये देखें। तो मेरे ख्याल से इसको बंद कर देना चाहिए कुछ दिनों के लिए। ये देखें, अब मेल जो है वो इसे डरा रहा है, बड़ा मेल रेड वाला। चेक करें, वो देखें। बाकी दोस्तों ये देखें, ये हमारा मेल जो पहले मैंने आपको दिखाया था, जिसकी हमने टांगों का भी इलाज किया था, माशाल्लाह बिल्कुल फिट हो गया है। और देखें मस्ती में इसने भी वो बड़े मेल की तरह पर फुलाए हुए हैं अपने। लेकिन दुम जो है वो इसकी कट गई थी। वैसे माशाल्लाह अब ठीक है। ये चेक करें, बाकी ये और दोस्तों माशाल्लाह एक हमारी और नई गाय आई है, वो भी आप लोगों को दिखाता हूँ। ये देखें, ये बैठी है, थोड़ी उदास है कि नहीं आई है ना, इसलिए। कमज़ोर भी है, लेकिन इंशाल्लाह खुराक देंगे ये मोटी हो जाएगी अल्लाह के हुक्म से। कलर इसका माशाल्लाह खूबसूरत है। ये देखें दोस्तों, मेल दोबारा जा रहा है। और दोस्तों इनका पिंजरों में वापस जाने का टाइम है, इसलिए ये देखें काफ़ी सारे जो परिंदे हैं वो इकट्ठे होकर खड़े हो गए हैं। वो देखें, बाकी ये फीमेल हमारी क्रॉस हो रही है। ये देखिए, चेक करें। ये जो हमारी फीमेल है, इसका नाक जो है वो अब पहनना शुरू हो गया। पहले से ये सेट है, इसका फ़ायदे में है, क्योंकि नाक पहनने से ना जो मवाद है वो बाहर निकल जाता है, जमा जो हो जाता है छाती में वो खारिज हो जाता है, फिर छाती जो है वो खुल जाती है। तो आगे इंशाल्लाह इससे जो मेडिसिन देनी है वो भी आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँगा। वैसे तो माशाल्लाह ठीक है, खुराक वगैरह सही कर रही है। बाकी ये देखें, हमारा फुलिया जो पट्ठा था असील, चेक करें माशाल्लाह ये भी फिट है अल्लाह के करम से। बाकी दोस्तों ये देखें माशाल्लाह जो हमारे पट्ठे थे अब पहले से जो है तंदुरुस्त हो गए हैं। वही इनमें से एक जो फीमेल है वो सेट नहीं हो रही,
उसका नाक जो है वो अभी तक भी बंद है। दवाई तो मैं उसे दे रहा हूँ, लेकिन जो उसकी सफाई करनी पड़ेगी। नाक की मवाद जो है उसमें जमा हो गया है, वो निकालना पड़ेगा। उसके बाद जो है फिर कोई असर होगा, क्योंकि इसका ये होता है ना, जो मवाद जमा हो जाता है वो फिर निकालना पड़ता है। अगर ना निकालें तो वो फिर काफ़ी टाइम ले जाता है, उतनी देर तक जो परिंदा है वो ज़्यादा बीमार हो जाता है। तो निकाल देने से फिर दवाई भी जल्दी असर करती है, क्योंकि मवाद कम होता है। तो जो कम मवाद होता है वो जल्दी सूख जाता है, जो ज़्यादा होता है उससे टाइम लगता है। उतने तक जो है जानवर जो है परिंदा है माशाल्लाह। देखे फीमेल हमारी गोल्डन, चेक करें माशाल्लाह कितनी खूबसूरत लग रही है माशाल्लाह। ये फीमेल है हमारी गोल्डन ब्रीडर। देखें जैसे मेल करता है बिल्कुल वैसे कर रही है। चेक करें माशाल्लाह। ये देखें माशाल्लाह।